iQOO अपना एक और गेमिंग स्मार्टफोन iQOO 15R को इंडिया में लॉन्च करने वाला है। इसमें 6.59 इंच की 1.5 के रेजोल्यूशन वाला एक फ्लैट ओलेड डिस्प्ले लगा है जो 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। परफॉर्मेंस के लिए इसमें स्नैपड्रैगन 8 Gen 5 चिपसेट के साथ गेमिंग के लिए Q2 गेमिंग चिपसेट लगा हुआ है। पावर के लिए इसमें 7600 mAh की बैटरी जो 100 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। कैमरा इसमें 200 मेगापिक्सल डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल देखने को मिलेगा। ये स्मार्टफोन IP69, IP68 रेटिंग एंड्रॉइड 16 और अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आएगा। इस स्मार्टफोन का कमेंट में पिन कर दिया गया है। बाकी आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।